के सीएम अरविंद केजरीवाल जितनी अपनी राजनीति के लिए जाने जाते हैं, उतनी ही उनकी खांसी भी फेमस है। आपने कई बार केजरीवाल को कैमरे के सामने खांसते देखा भी होगा, लेकिन आपको ये जानकर हैरानी होगी कि केजरीवाल ही नहीं, अमेरिका की पूर्व विदेश मंत्री हिलरी क्लिंटन भी अपनी खांसी के लिए फेमस है। अगर आपको याद हो तो अरविंद केजरीवाल ने जब आम आदमी पार्टी की स्थापना की थी और राजनीति में कदम रखा था, उस वक्त जितनी चर्चा आप और केजरीवाल की हो रही थी, उतनी ही चर्चा केजरीवाल की खांसी की भी हो रही थी। ऐसा ही कुछ अमेरिका में हिलरी क्लिंटन के साथ भी हुआ। राष्ट्रपति चुनाव प्रचार के दौरान हिलरी क्लिंटन की खांसी भी उनके भाषणों के तहत सुर्खियों में बनी रही। हिलरी इन दिनों एक बार फिर इस समस्या से दो चार हो रही है। गौरतलब है कि बेंगलुरु में इलाज के बाद केजरीवाल की खांसी काफी हद तक ठीक हो चुकी है। हालांकि हिलरी अभी इससे दो चार हो रही है।